हेलो दोस्तों, मैं हूं विश्व और मैं हूं प्रियंका। और आज हम बात करेंगे स्टैंडर्ड के इंस्टेंट वाटर हीटर लिफ्ट के बारे में। स्टैंडर्ड लिफ्ट के बॉक्स में आपको गीजर के साथ मिलेगा 1 मैनुअल, 2 फ्लेक्सी पाइप्स एंड 1 वॉल माउंटिंग किट विद फास्टनर्स। ये प्रोडक्ट आता है 2 स्टोरेज कैपेसिटीज में, 1 लीटर एंड 3 लीटर्स। एंड विश्व स्टैंडर्ड लिफ्ट है स्ट्रॉन्ग एंड ड्यूरेबल। डू यू नो व्हाई? ऑफ कोर्स, क्योंकि स्टैंडर्ड लिफ्ट वाटर हीटर इज इक्विप्ड विद हाई क्वालिटी ABS आउटर बॉडी और इसका टैंक बना है अल्ट्रा थिक 304 ग्रेड स्टेनलेस स्टील से। और लिफ्ट में है हाई प्रिसिजन प्री कैलिब्रेटेड थर्मोस्टेट जो इसकी हीटिंग एलिमेंट की लाइफ को इंक्रीज करता है। और इनफैक्ट अगर हम बात करें सेफ्टी फीचर्स की, तो लिफ्ट कम्स विद अ प्रीसेट थर्मल कट ऑफ एंड फायर रिटार्डेंट पावर कॉर्ड। It also has a safety wall for protecting against excessive pressure of more than 6 bar. ये साइज में छोटा भी है तो जाहिर सी बात है कि इसे कहीं भी आसानी से इंस्टॉल किया जा सकता है बिना किसी परेशानी के। So then इतने सारे फीचर्स के साथ Lift is no doubt my favorite instant water heater. And to sweeten the deal further, it gives you a warranty of 5 years on the inner tank and 2 years on the product. है ना ये cool deal? Oh, I'm sorry. A hot deal. तो आप लिफ्ट के साथ no more waiting. Standard का Lift instant water heater. Water heaters that can take the heat.